दियारा के पानापुर पंचायती क्षेत्र के पास अभी हम हैं और यहाँ नाव पर जो है अभी सवार हैं और यहाँ लोग जो है वो किस तरीके से सफ़र करके जा रहे हैं वो देखिए। किस तरीके से जो लगातार इन दिनों जिस तरह से कहा जाए कि लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, खास करके मानसून के समय में ज़्यादा दिक्कत होता है। लेकिन यहाँ देखिए तमाम जो महिलाएं हैं, एक तरफ महिलाएं हैं एक तरफ पुरुष हैं जो बैठे हुए हैं अलग अलग, और तमाम लोग पहले हम इनसे जानेंगे कि आखिर ये लोग कहाँ जा रहे हैं। आप लोग कहाँ जा रहे हैं? दानापुर नाव से जाते हैं। हाँ, कितना दिक्कत होता है? दिक्कत अब देखता ही कितना दिक्कत होती है। पानी हेल के चढ़े नहीं पड़े था। सरकार से क्या मांग करते हैं? सरकार से क्या मांग करते हैं? अब हम लोग अपना नहीं जाने की काम मांगी सरकार से। तो ये महिलाएं हैं और एक लड़की यहाँ एक युवा छात्र है, उससे जानकारी लेंगे। आप प्रतिदिन यहीं से पार करते हैं? हाँ। कितना दिक्कत होता है? ये लगभग 2 महीना तक ऐसा ही चलता है। बाढ़ में ज़्यादा दिक्कत? हाँ। ऐसे किस तरह से जाते हैं जब बाढ़ नहीं होता है? बाढ़ नहीं होता है तो एक पीपा पुल बनाया जाता है, उसके थ्रू, नहीं तो पीपा पुल हट जाता है तो फिर बाद में नाव से सफ़र करते हैं नदी से, तो उससे थोड़ा कम परेशानी होती है। लेकिन अभी जो बाढ़ आ जाता है तो थोड़ा ज़्यादा परेशानी आ जाती है हम लोग को। ये आप कहाँ जा रहे हैं? बैग लिए हुए हैं, पढ़ने जा रहे हैं? हाँ, पढ़ने जा रहे हैं। हाँ। डर नहीं लगता है? डर तो लगता है, पर अब यहाँ घर है तो पढ़ना भी जरूरी है और सफ़र तो करना ही पड़ेगा। पढ़ना है तो दानापुर तरफ घर रहेगा तब ना वहाँ रह के पढ़ेंगे। सरकार से क्या मांग करते हैं? सरकार से मांग यही कर रहे हैं कि थोड़ा यहाँ जो बाढ़ से परेशान हर साल हम लोग होते हैं, इसका कुछ निवारण करे, बांध नून हम लोग को प्रोवाइड करे। और काम करेंगे, अब पक्का पुल हो जाता तो और अच्छा था। हाँ, आता लेके जा रहे हैं। अब बारिश आ जाएगा तो क्या करेंगे? बिल्कुल। तो यहाँ जो लोग हैं मौजूद हैं और किस तरीके से हैं वो देखिए, और तमाम जो महिलाएं हैं वो कहाँ जा रही हैं? आप लोग दानापुर जा रहे हैं। डॉक्टर के पास जा रहे हैं दवाई लाने के लिए। डर नहीं लगता है? डर लग रहा है नहीं तो घर में मरे कि दवाई सुइया करवे करेंगे, एजा कोई साधन नहीं है। सरकार से क्या मांग करते हैं? सरकार से मांग रहे हैं कि पक्का पुल दे दीजिए हम लोग को। बिल्कुल। तो ये महिलाएं हैं और यहाँ उनसे लगातार हम बात कर रहे हैं और भी महिलाएं हैं। यहाँ तमाम जो लोग हैं वो दानापुर जा रहे हैं और बुजुर्ग हैं, उनसे भी बात करेंगे। और बच्चियाँ हैं। कहाँ जा रही हो? दानापुर आयला दवाई ला। डर नहीं लगता है? नहीं। आप लोग को डर नहीं लगता है? काटी तो डर लगेगा, तो डर लगता है तो कैसा लड़ कर जीता? हाँ, डर लगला। आप क्यों जा रही हैं? दानापुर आए लगी लड़का के दिखाए। तो तमाम जो लोग हैं वो अपनी बातों को लेकर, बच्चे भी, तमाम जो लोग हैं, बच्चे हैं, बुजुर्ग हैं और महिलाएं हैं। ये देखिए कि किस तरीके से तमाम जो बच्चे हैं वो भी इस नाव पर सवार होकर जा रहे हैं। बात यह है कि जिस तरीके से लगातार मानसून आता है और उसके बाद कहीं ना कहीं जो तमाम जो लोग हैं उनको रिस्क उठाना पड़ता है क्योंकि जो पीपा पुल होता है वो कहीं ना कहीं टूट जाता है और उसके बाद नाव से ही सफ़र करना पड़ता है लोगों को। तो ये बड़ा सवाल है। और इस तरीके से जो कहा जाए कि क्योंकि देखिए हम भी अभी नाव पर ही सवार हैं और फिलहाल हम जो ये तस्वीर दिखा रहे हैं वो गंगा के रौद्र रूप की है और ये जो तस्वीर है वो देखिए कि किस तरीके से बयां कर रहा है। कैमरा पर्सन नीरज के साथ मैं रंजन सिंह, पटना।